बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, मैं हूं सलमा अंसारी। कैसे हो आप सब? तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि मौसम के चेंज होते ही बहुत सारे लोगों को नज़ला, ज़ुकाम, खांसी की प्रॉब्लम हो जाती है, बलगम सीने में अटक जाता है और इसके लिए बहुत सारी मेडिसिन्स वगैरह लोग खाते हैं। 10-10, 15-15 दिन इतने पैसे खर्च करते हैं और यहाँ तक कि ये प्रॉब्लम इतनी ज़्यादा हो जाती है कि कुछ लोगों को साथ में बुखार भी हो जाता है और मेडिसिन्स और इस चक्कर में वो काफ़ी वीक हो जाते हैं। तो आज इसके लिए मैं बहुत छोटी सी रेमेडी आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। तो उसके लिए आपको चाहिए सौंफ। सौंफ आपको पता है हर घर में होती है और ये बहुत सारी बीमारियों में से इस्तेमाल किया जाता है। ये आँखों के लिए बहुत अच्छी है। नज़ला ज़ुकाम में सौंफ बहुत अच्छी होती है और ये बलगम को भी ख़त्म करने में और निकालने में ये बहुत बेस्ट होती है। एक तो हमें सौंफ चाहिए और इसके साथ दूसरी चीज़ हमने क्या लेनी है, लिकोराइस पाउडर, मलट्ठी। ठीक है, ये आपको हकीम की शॉप से मिल जाएगी। इस तरह का ये पाउडर होगा। मलट्ठी नज़ला ज़ुकाम में बहुत मुफीद है। ये नज़ला ज़ुकाम को फौरी ख़त्म करती है, बुखार को नहीं होने देती और खांसी में तो ये बहुत ही मुफीद है। सौंफ को ग्राइंड करके उसका पाउडर बना लेना है। ठीक है, आधा चम्मच हमें सौंफ का चाहिए और आधा चम्मच ही हमने लेना है मलट्ठी का। ठीक है, दोनों के आपने आधा आधा चम्मच लेके और इसे मिक्स कर लेना है। और तीसरी चीज़ हमने इसमें शामिल करनी है शहद, हनी को। हनी आपने 1 चम्मच लेना है। हाँ, बस इतना। तो अब इन तीनों चीज़ों को हम कर लेंगे मिक्स। आपने इसे अच्छे से मिक्स करना है कि ये अच्छे से मिक्स हो जाए। ठीक है, और आपने इससे इस्तेमाल कैसे करना है कि आपने सुबह नाश्ते के आधा घंटा बाद और रात के खाने के बाद आधा घंटा, जब आप पहली बार इसे खाओगे तो आपके नज़ला खांसी में आपको काफ़ी आराम मिलेगा। लेकिन 2 से 3 दिन जब आप इस्तेमाल करोगे ना इसे, तो देखिएगा आपकी नज़ला खांसी ज़ुकाम बिल्कुल ख़त्म हो जाएगी। तो इसमें कुछ ऐसा नहीं, ये नेचुरल चीज़ें हैं। आप इसे यूज़ कीजिएगा जब तक कि आपको बिल्कुल मुकम्मल तौर पे आराम ना आ जाए। सदियों से लोग इस नुस्खे को इस्तेमाल कर रहे हैं अपने मसलों के लिए, नज़ला ज़ुकाम के लिए और खांसी के लिए। उन्हें फ़ौरी आराम आता है। अगर आपको ये प्रॉब्लम हो तो आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। देखिएगा 2 से 3 दिन में ही आपको फ़ौरी आराम मिलेगा। तो ये थी मेरी आज की वीडियो आप लोगों के लिए। उम्मीद करती हूँ आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी प्लीज़ इसे लाइक शेयर कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, बेल आइकन को ज़रूर प्रेस किया करें। तो इजाज़त दीजिए, मिलते हैं अगली वीडियो में। तब तक के लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।